दरम्यान ज्या वेळेला गोळीबार करण्यात आला त्यावेळेला अभिषेक घोसाळकर यांच्या कार्यालयामध्ये लालचंद पाल उपस्थित होते। त्यांच्या डोळ्यादेखतच ही सगळी घटना घडली। या संदर्भात प्रत्यक्षदर्शी लालचंद पाल यांच्याशी संवाद साधलाय सत्यम सिंग यांनी। त्या ठिकाणी जेव्हा घटना घडली तेव्हा प्रत्यक्षदर्शी म्हणून आहेत आपल्याकडे पाल जी आहेत लालचंद पाल आहेत, आपण त्यांच्याकडूनच जाणून घेऊ। सर, क्या बताना चाहिए, किस वजह से ये कुछ हुआ था, क्या कुछ घटना घटी थी वहाँ पर? घटने का तो अभी नहीं ज़्यादा, लेकिन कुछ मॉरिस को मुझे अभिषेक सर का दोपहर को कॉल आया था 10-11 बजे के टाइम पे, सुबह के टाइम, कि मॉरिस कुछ कार्यक्रम करना चाहते हैं और अपने को साथ में लेके, तो आप कुछ कार्यकर्ता बुला लो, अपन शाम को मैं आता हूँ, फिर कार्यकर्ता को जो भी होगा प्रोग्राम करेंगे। अभिषेक सर कुछ हमारे आईसीए वाले ऑफिस में 6-6:15 बजे आए और आने के बाद 5-10 मिनट बाद मॉरिस के ऑफिस में गए, तो हम लोग भी साथ में गए, लेकिन मॉरिस उनको वेलकम किया, हाथ मिलाया, उनको अंदर बैठा है, लेकिन हम लोग को बोला आप लोग जरा बाहर ही रुक जाओ। क्या कुछ आपके सामने, आप वहाँ बैठे थे तो क्या कुछ हुआ था आपने? नहीं, मेरे सामने सिर्फ इतना ही हुआ है कि आधा घंटा उन्होंने ऑफिस मॉरिस नरूना के ऑफिस में अभिषेक घोसाळकर जी थे, और वो मॉरिस जब 2-3 बार हम लोग बाहर खड़े तो बोला ये कि भाई लाइव चालू, जरा आप लोग वेट करिए 10-15 मिनट, फिर कार्यक्रम प्रोग्राम जो भी हम लोग करते। तो हम लोग बोले भाई 10 मिनट करते करते आधा घंटा हो गया, ये बरोबर है, फिर भी हम लोग ये कर रहे। फिर हम लोग ने बाहर आया, फिर जैसे 7-7:15 कुछ दरमियान टाइम हुआ होएगा, तो हम लोग जब बोले बात, हम लोग बाहर खड़े थे, फिर फायरिंग की आवाज़ आई, तो देखा फायरिंग अभिषेक ये मॉरिस नरूना कर रहा है। अभिषेक सर दरवाजा टूट के बाहर निकले, जैसे ही वो गिर गए वहाँ पे, और हम लोग उस समय फिर तुरंत लोगों को बुलाया, अपने लोग को, और अभिषेक सर को हॉस्पिटल लेके गए। और क्या कुछ पहले भी बताया जा रहा है अभिषेक जी का उनका दुश्मनी था, नजदीकी कैसे बढ़ा, क्या कुछ ये? अभी नजदीक थे इतने मैं जानता हूँ, पहले नहीं, अभी ये क्रिसमस में उन्होंने बैनर लगा के दोस्ती का हाथ मिलाया था और बातचीत हाय हेलो कर रहे थे, बस इतना ही, ज्यादा कुछ नहीं। पहले उनका बताया जा रहा था झगड़ा था, झगड़े से फिर दोस्ती में बढ़ा। तो अभिषेक सर का नहीं, तो उन्होंने जो भी कुछ अनप शनप फेसबुक पे कमेंट किया था उस पर, बाकी ऐसा कोई खास ये नहीं था। झगड़े के बाद आरोपी ने दोस्ती किया, और दोस्ती के बाद कल क्या कुछ कार्यक्रम था? कल वो बोले थे कि साड़ी बांटना है मुझे, लोगों को, लेडीज महिला लोग को, तो अभिषेक सर को बोले नहीं आपके साथ मिल के मैं बांटूंगा, तो बोले ठीक है, नो प्रॉब्लम, यही सब बातें हैं। लेकिन उन्होंने साड़ी बांटा नहीं, कुछ ऐसा नहीं किया, उनको धोखे से अपने ऑफिस में बुलाया, फेसबुक पे लाइव बनाने के बारे में, और ये चीज़ उन्होंने गोली मार के कांड किया हुआ है। रात से पुलिस स्टेशन में भी है, क्या कुछ कार्रवाई पुलिस ने किया, आप क्या कुछ? पुलिस कार्रवाई कर रही है, उनके नज़दीकी मॉरिस नरूना के हैं, मेहुल शाह करके शायद है, उनको पुलिस उठाई है और उनसे पूछताछ कर रही है, आगे का प्रोसीजर उनका चालू है। ऑफिस में सीसीटीवी भी लगा था क्या जहां गोलीबार? वहाँ सीसीटीवी उनके मॉरिस के ऑफिस में है, अगल बगल में भी है। पाहिलं तर आपण प्रत्यक्षदर्शी आहेत, साडी वाटपचं या ठिकाणी बहाण्याने आहेत आरोपींनी घोसाळकरला आहे, अभिषेक घोसाळकर बोलून आहे त्यांच्यावर गोळीबार केल्याचं घटना आहे ते समोर आलं आहे। कॅमेरामॅन गजानन बालापूरकर सोबत सत्यम सिंग, एबीपी माझा, मुंबई। एबीपी माझा, उघडा डोळे बघा नीट।